बदलते हुए मौसम के साथ तकरीबन हर घर में कोई ना कोई ऐसा फ़र्द ज़रूर है जिसके गले में ख़राश, नज़ला, खांसी या बुखार है। इसके साथ साथ बच्चों पे भी ये मौसम बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट हो रहा है और डॉक्टर्स वगैरह के यहाँ तो तकरीबन लाइन लगी हुई है। आज की वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा कहवा जिससे आपका बिल्कुल जो ये गले का तमाम सिस्टम है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो चलें फिर वीडियो को करते हैं स्टार्ट। हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली सब बिल्कुल ठीक होंगे। यहाँ सबसे पहले मैं एक ले रही हूँ जायफल। जायफल जावित्री जो गरम मसाले में हर घर में ही तकरीबन मौजूद होती है। आपने एक जायफल ले लेना है नॉर्मल साइज़ का और उसको जो है बारीक बिल्कुल पीस लेना है, बिल्कुल पाउडर फॉर्म में। और जब ये पाउडर फॉर्म में रेडी हो जाएगा तो इसको आपने हनी में ऐड कर देना है, यानी कि शहद में इसको मिलाकर किसी चीज़ में स्टोर कर लेना है। बच्चे बड़ों के लिए सबके लिए गले की ख़राश, बलगम और इस सब के लिए ये बहुत इफ़ेक्टिव होता है। आप छोटे बच्चों को भी ये चटा सकते हैं, बिल्कुल मामूली सा। आप ये एक दफ़ा अगर बनाकर रख लेंगे तो तकरीबन पूरी सर्दी आपकी आराम से ये चल जाएगा और इससे वाक़ई बहुत अच्छा फ़ायदा होता है और हम लोग ये यूज़ करते हैं। आप भी इसको ट्राई करिएगा। अब बताने जा रही हूँ मैं आपको वो कहवा जिसे हम चापड़ कहते हैं। इसके लिए क्या-क्या चाहिए होगा? इसके लिए 2 से 3 लौंगे चाहिए होंगी, 4 से 5 काली मिर्च चाहिए होगी, 1 दालचीनी का टुकड़ा हमें चाहिए होगा और थोड़ी-सी जो है अजवाइन चाहिए होगी। ये सारी चीज़ें अमूमन हमारे किचन में ईज़िली मिल जाती हैं। ये कहवा जो है बहुत ही सूथिंग इफ़ेक्ट देता है और इसके साथ-साथ जो हमारा बलगम जमा हो जाता है चेस्ट में, उसको भी ये बहुत अच्छा रिमूव करता है। 2 कप पानी में आपने सिर्फ इतना ही अमाउंट ऐड करना है और इसको इतना पकाना है कि ये पानी जो है आपका 1 कप रहे। यहाँ मैं पानी 2 कप ले रही हूँ और उसको जब मैं ये सब चीज़ें डाल के पकाऊंगी तो तकरीबन 1 कप पानी रह जाना चाहिए और इसमें हमने ऐड करना है नमक, क्योंकि नमक से जो हमारा बलगम है वो बहुत अच्छे से ईज़िली आउट हो जाएगा। अगर आप ये कहवा ट्राई करेंगे तो आपको ख़ुद भी इसके बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा और आप जो है डॉक्टर के यहाँ जाने से बच जाएँगे। कहवे को जो है आपने बहुत अच्छा सा पकाना है, यानी कि जब वो 2 कप से 1 कप हो जाएगा तो वो बहुत अच्छा सा पक जाएगा, कलर उसका कुछ इस तरीके का आएगा। नमक आपने अपने हस्बे ज़ायक़ा ऐड करना है, क्योंकि नमक से ही वो सारा जो है बलगम हमारा इजीली रिमूव होगा। अच्छा, इसमें आप हनी भी ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है, क्योंकि अगर कोई शुगर पेशेंट है तो वो फिर हनी ना डाले और इससे थोड़ा और अच्छा टेस्ट हो जाता है। वैसे अगर ना भी हनी डालें तो भी ये बहुत अच्छा बनता है। तो मेरे कहने पे आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और घर की तमाम चीज़ों से ये बन के रेडी हो जाएगा और आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। इस मौसम में मैं आपको एक और जो है एक टिप देना चाह रही हूँ कि ये एक पीली गुट्टी मिलती है पंसारी की दुकान से, जो कि 20 रुपए में अच्छी खासी आ जाती है। कुछ इस तरीके की होती है, कुछ डले टाइप की भी ये मिलती है, लेकिन इस वक्त मेरे पास ये थोड़ी पाउडरी टाइप की है। बहुत छोटे से बच्चे हों, 1.25 महीने के या 6 महीने के, या छोटे-छोटे बच्चे बड़े जो हैं वो इसको यूज़ कर सकते हैं ईज़िली। ये बलगम निकालने के काम आती है। आपने बॉयल दूध ले लेना है और अगर तेज़ गरम नहीं है तो आपने इस तरह इसको स्पून में डाल के थोड़ा-सा गरम कर लेना है और इतना छोटा-सा एक पीस इसमें डाल के जो है अच्छे से मिक्स कर देना है और इसके साथ आप इसमें ऐड करेंगे 1 चुटकी नमक। तो इस ये बिल्कुल बेज़ायक़ा सा होता है, कोई इसका टेस्ट नहीं होता है, बिल्कुल टेस्टलेस होता है। कोशिश करनी है आपने कि इसको खाली पेट लिया जाए, क्योंकि इसके बाद वोमिट भी हो सकती है और मोशन टाइप के भी हो सकते हैं, लेकिन उससे बिल्कुल क्लियर हो जाता है, कोई भी आपका बलगम जो है बचता नहीं है। ये पीली गुट्टी जो है ये एज़ अ एंटीबायोटिक यूज़ होती है, तो आप हर एज में इसको यूज़ करवा सकते हैं, चाहे कोई बड़े उम्र के हों या फिर बच्चों पे, या ख़ुद भी आप इसको ले सकते हैं।